एक कछुआ सड़क पार कर रहा था। उसी बीच एक तेज रफ्तार से ट्रक ने उसे टक्कर मार दी और कछुआ सड़क पर गिर गया। उसे बचाने एक खरगोश दौड़ कर आया। उसने देखा कि कछुए का बहुत खून बह रहा है। खरगोश ने कछुए को अपने घर ले गया और पट्टी लगा ली और आराम करने दिया। कुछ दिन बाद धीरे धीरे ठीक हो गया। एक दिन खरगोश जंगल से घर आ रहा था। उसी बीच तेज बारिश आ गई और खरगोश बारिश में बह गया। उसी बीच कछुआ आया और आपने पीठ पर बैठाकर बाहर निकाला और कछुए का बच्चा खुश हो गया।